ये सेंटर में आर्बर है। अच्छा ये आर्बर है। आर्बर ये है, और आपने अब ये कटर देखें, इसका डाया ज़्यादा उसका कम है, ठीक है। तो उन्होंने देखें ये स्पेसर ज़्यादा वाले यूज़ कर लिए हैं, बड़े, यहाँ पे बड़ा है, यहाँ पे छोटा है, ठीक हो गया। ये स्पेसर आप ये इसकी शेप चेंज है, इसकी शेप चेंज है, ये इसकी शेप चेंज है, सुनिए। अभी इसमें देखें हमने स्पेसर रखे हैं, हमने एक कटर अपना सेट कर लिया, फिट कर लिया, ये यहाँ से हिलना चलना कोई नहीं। अब मिसाल के तौर पे एक कटर आया है जिसका साइज़ यहाँ से यहाँ तक है, हम क्या करेंगे, स्पेसर कम कर देंगे, ठीक हो गया, और अपना टूल उसी तरह माउंट कर लेंगे। नहीं ये चीज़ बड़ी होगी, ये चीज़, ये तो कटर है, वो देखिए उसमें बिल्कुल बारीक सी एक सॉ लगी हुई है। ये स्पेसर आप कह रहे हैं ये छोटा, यहाँ से हम देखें, अब एक कटर है, इसका साइज़ छोटा है, एक कटर है यहाँ से लेके यहाँ तक कटर, इतना चौड़ा कटर है, बिलफर्ज इतना चौड़ा कटर है, क्या करेंगे। अगर आर्बर फिक्स होता है या कटिंग टूल की पोजीशन एक जगह होती ना, तो हम कभी भी एक मशीन फिर एक टूल के लिए स्पेसिफिक हो जाती। लेकिन अगर यही मशीन है, हमने बड़े टूल लगाने हैं, तो स्पेसर निकालेंगे, उस जिस साइज का स्पेसर है बाकी उतने सेट करके हम अपना नहीं ये चेंज करना है, ये चेंज, हाँ ये निकलता है ना, ये इसके साइज होते हैं मुख्तलिफ स्पेसर के हिसाब से। नहीं स्पेसर के हिसाब से नहीं होते, मेरी बात समझ में नहीं, समझ आ गई। आपका जो टूल होता है ना, उसके हिसाब से हम स्पेसर लगाते हैं। स्पेसर अच्छा, कोई चीज़ नहीं है, इसके हिसाब से, इस टूल के हिसाब से। अगर बड़ा है ना तो उसके हिसाब से हम लगाएंगे स्पेसर। देखिए मेरी बात सुनिए, स्पेसर क्या कर रहा है, सिर्फ इसे फिक्स करवा रहा है, ठीक है ना, इसे हिलने नहीं दे रहा, सही हो गया, ठीक है। अगर ये कटर बिलफर्ज यहाँ से लेके यहाँ तक चौड़ा होता है, तो हम क्या करेंगे, स्पेसर कम कर देंगे, स्पेसर कम कर देंगे और वहाँ से टाइट करेंगे, कटर टाइट हो जाएगा, ये फर्क है। अच्छा ये फर्क है। ये यूज मेन इसका पर्पस क्या है जी, सरफेस फिनिश के लिए यूज करते हैं। साइड नाल कटने से ए कटर नजर आई ने, तुसी ऐसा सरफेस फिनिश के लिए इसे यूज किया जाता है। मिलिंग मशीन होती है सरफेस फिनिश क्या नजर आया, नहीं आया, फिक्स फ्री है ये एक्यूरेट सरफेस फिनिश तो नहीं आती है इसमें, नहीं ना बोला, क्यों आकाश भाई? नजर आया ने, बैठ के इधर जा, ठीक हो गया। और तुसी इथे टूल आए थे कि ना उस कोने ते इथे चला दो, बिल्कुल। लेकिन साइड मिलेंगे इससे ज़्यादातर कोई मशीन यूज होना वर्टिकल। इसके कौन कौन से पार्ट हैं, ये इसका क्या नाम है? इसका यार ये देखें, ये आपके एक एक्सेस को कंट्रोल कर रहा है, टेबल को किस उसमें लेके जा रहा है, एक्स एक्सेस में जो भी यार ये एक्सेस होते हैं हर मशीन में, हॉरिजॉन्टल में लेंगे, हमने पढ़े थे वर्टिकल, लेथ के पढ़े थे, वर्टिकल वो जिसका, तो ये एक्सेस हमने सेट करने होते हैं, ठीक है, यहाँ से एक्सेस सेट होते हैं, और इसकी कटिंग स्पीड स्पीड कहाँ से, ये तो नहीं है यहाँ से, ये शायद इसके ऊपर लिखा है। ठीक है पास में ये कोई इसमें एडजस्टमेंट होनी है और कोई नहीं है, ये बेड के एडजस्टमेंट के लिए होगी ना। और ये अगर हमने इस तरह आना है, देखें हमने आना है इस तरह, ये इस तरह मूवमेंट करना, हाँ ठीक हो।